छाप जही छड़ जाने आ लंगे जैगवार जैंदी यार दी हो बूट कट पाउने आ नजरां च आउने आ विंटेज लुक तेरे यार दी हो बूट कट पाउने आ। तो भाई पबजी लवर्स हो जाओ सावधान, क्योंकि पबजी ने एक अपडेट लाने वाले हैं, तो वो नया खुदाम कभी आएगा आपकी पबजी में। और भाई लोग देख सकते हैं कैसे ये ड्रॉप आएगा आगे से, ठीक है, ऐसे आएगा ड्रॉप। और देखिए ये लॉन्चर एक, ठीक है, जैसे हमारे पिस्टल होते हैं ऐसे आपके पास रहेगा। और इसमें आपको आरपीजी गन मिलती है, वो भी मिलेगी, ठीक है। इस मोड में हेलीकॉप्टर होगा, बहुत ही अच्छी है, बहुत ही अच्छा मैप है, ठीक है, मैप आएगा, ठीक है, अलग से, जैसे ज़ॉम्बी मोड अलग से यार वैसे आएगा भाई, धूम मचा दी है इसमें। और आपको मैं बता देता हूँ, आपको मिलेगा यहाँ पर मिल्टा डॉलर, ठीक है। तो यहाँ पर भाई, ठीक है, आपको आरपीजी आप दिख रही है मुझे। और भाई लोग हेलीकॉप्टर आप यहाँ से ले सकते हैं, और बहुत ही अच्छी है, ठीक है चीज़। और यहाँ पर जैसे है तो हर एक चीज़ अलग अलग होगी, ठीक है। और ये आपको इस महीने की 30 तारीख को अपनी पबजी में दिखेगी, जो हम खेलते हैं, ठीक है। उस पबजी में आपको 30 से आ जाएगा अपडेट। तो ये तो अभी चाइनीज वाली है, आपको पक्का है कि 30 तारीख को आपको ये अपडेट मिल जाएगा, ठीक है। ਭੱਜ ਭੱਜ ਪੈਣੇ ਨਹੀਂਓ ਨਾ ਕਰਦੇ, ਸਾਡਾ ਚੱਲਦਾ ਏ ਧੱਕਾ ਅਸੀਂ ਤਾਂ